सोते समय इस जगह रखें। तुलसी का पत्ता होगी पैसों की बारिश। आइए जानते हैं। इसे जानने से पहले लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर 1, रात में सोते समय तकिए के नीचे तुलसी का 5 पत्ता रख लेना चाहिए। इससे धन प्राप्ति का योग बनते हैं और जीवन में सुख समृद्धि का आगमन होता है। नंबर 2, रात में तकिए के नीचे तुलसी का पत्ता रखने से व्यक्ति के जीवन में खुशहाली आती है। इसके साथ ही वैवाहिक जीवन में मधुरता आती है और दिमाग भी शांत रहता है। नंबर 3, धन की कमी का सामना कर रहे लोगों को तकिए के नीचे तुलसी का पत्ता रखकर सोना चाहिए। इससे आर्थिक स्थिति बेहतर